वालेकुम दोस्तों, सब दोस्त हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को शेयर कर ले। और ये 2 मार्च 2024 है। ये स्नोफॉल का सिलसिला जारी है। 3 मिनट हो गए। अभी हम छत को साफ कर रहे हैं, आप देख सकते हैं। ये 3 मिनट हो गए जरा लुगड़र बाकी की दमों में बाकी है। तो ये बर्फबारी का सिलसिला जारी है। सब दोस्त हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को वॉच कर ले। तो ये बर्फबारी का अलग मज़ा है, ये आप देख सकते हो। 3 मिनट हो गए जरा बोली नहीं हो जाएगा बोलो वो पिनो रो अगर हम ना दो फुनो ने मनोदर चोक गया जरा वो सुनो ये काश पाकर दमो चलो मो फुटू पाकर काश पाकर चलो मो फुटू पाकर फुटू चढ़ गया देखो पर क्या ही रखा सामने सामने ना खा जाने चल सही यहाँ से या गोशा बड़ी किती जरो वहाँ ये मुना खड़े शोर आमिलोट हो सही में 3 मिनट हो गए दुरपो tu tora ko jiro ha wote wai in na dalba na bona jomda tipo wote wo da 3 मिनट हो गया wote wo आई ते और बनो बशा तो सब दोस्त जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले अभी दना शायद मिनट नशीब आता है भाई चलो शौक से ना दूर दूर पो Oh, Gio. तू ही ओढ़ो काफी शाफी है काट दो